वेलकम बैक इन रूट्स कुकिंग। और आज मेरे किचन में बनने जा रही है विंटर स्पेशल बटरी कैश्यू चिकन। इसके लिए यहाँ मैंने 4 to 5 ग्रीन चिलीज ले ली हैं, 100 ग्राम्स ऑफ काजू कैश्यूज, 100 ग्राम्स ऑफ सेसम सीड, तिल, 2 to 3 टेबलस्पून ऑफ फुल क्रीम मिल्क के साथ ब्लेंड करके अच्छी स्मूथ पेस्ट बना ली, 300 ग्राम्स ऑफ चिकन। इसमें मैं 1 टेबलस्पून ऑफ जिंजर पेस्ट एंड 1 टेबलस्पून ऑफ फ्रेशली चॉप्ड गार्लिक पेस्ट शामिल कर रही हूँ, एंड वेरी स्पेशल पेस्ट ऑफ कैश्यूज एंड सेसम दैट वी इनिशियली प्रिपेयर्ड। यहाँ जा रहा है हाफ कप ऑफ योगर्ट, हाफ अ कप ऑफ डबल क्रीम, half a teaspoon of salt, half a teaspoon of white and black pepper each। हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लें और रूम टेम्परेचर पे 10 to 15 मिनट के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ दें। पैन में 1/4 कप ऑफ ऑयल एंड 2 to 3 टेबलस्पून heapfull बटर लेके उसमें ऑलरेडी मैरिनेटेड चिकन को शामिल कर दें और स्टीम पे 10 मिनट के लिए रख दें। ये रहा चिकन, अच्छे से कुक हो चुका है। वेरी क्विक रेसिपी, वेरी डिलीशियस। यहाँ मैं शामिल करने जा रही हूँ फ्रेश कोरिएंडर एंड ग्रीन पेपर। दैट्स द फाइनल लुक। एंजॉय इट विद योर फैमिली एंड फ्रेंड्स। Thank you very much for watching my video, but don't forget to like, subscribe and share.